नमस्कार, सुप्रभात, अभिनंदन, आभार। आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। इस वर्ष योग दिवस का मुख्य आयोजन स्थल है कर्नाटक के मैसूर शहर में स्थित बेहद खूबसूरत मैसूर पैलेस का ये परिसर। मैसूर पैलेस को देश के सबसे भव्य स्थापत्य इमारतों में शामिल किया जाता है और आज इसी परिसर में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हजारों योग साधक योगाभ्यास में शामिल होंगे। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन करने का श्रेय हासिल हुआ है मैसूर शहर को, जो देश के मानचित्र पर अपनी एक बेहद खास पहचान रखता है। Mysuru has always mesmerized everyone with its rich heritage, quaint charm, beautiful lead gardens, magnificent palaces, broad and shady avenues, imposing buildings and holy temples that it possesses. The demon Mahishasura was killed by goddess Chamundi of the Chamundi Hills. It is in this regard that the festival of Dasara is celebrated, which represents the conquest of excellence over evil. The yoga capital of Karnataka, Mysuru, is once again making news for hosting Yoga Day this time, graced by our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji. And what's a prouder moment is it's the only city to have received this honor twice. Mysuru, when translated to Kannada, literally means happiness unlimited. For innumerable reasons, Mysuru is close to heart because Mysuru is an emotion. Mysuru silk sari, Mysuru mallige, Mysuru shrigandha, sandalwood, Mysuru park, Mysuru masala dosa, Mysuru bonda, Mysuru filter coffee, Mysuru chigurele, Mysuru sunna. What more, the voting ink is also made in Mysuru and our Indian currency is printed in our own Mysuru. As one of the most popular yoga destinations, Mysuru is known as the Ashtanga Yoga Capital of India and the Yoga Capital of Karnataka. We are so fortunate to host this event on this great land of rich heritage, culture, which is a fine combination of the historic heritage and the contemporary achievements of the city. Let us now witness the most splendid cultural event which has touched and benefited crores across the world, and also this time unique because of its inclusivity of differently abled, LGBT and varied sections of its society, headed by our Honorable Prime Minister, Sri Narendra Modi ji. Yoga has the potential to herald in a new yuga, a new era of peace, compassion, brotherhood, and all-round progress of the human race. Yoga is not only about asanas, it's much more. It's a blend of jnana, knowledge, karma, work, and bhakti, devotion. Sampurna Vishv ko Bharat ki apratim bhet hai yog kala, jo sharir aur man ko punuta ki or agrasar karne mein saksham hai. इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन बेहद खास है, क्योंकि इस साल हम अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं और इस अवसर पर आज के दिन केंद्रीय मंत्रिमंडल के 75 सदस्य देश के 75 अलग अलग ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों पर योगाभ्यास में सम्मिलित हो रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री महोदय हमेशा की तरह इस महाआयोजन में देश का नेतृत्व कर रहे हैं और वे स्वयं महलों के शहर कहे जाने वाले मैसूर शहर में अब से कुछ देर बाद उपस्थित होंगे। गृह मंत्री श्री अमित शाह नासिक के पवित्र ज्योतिर्लिंग त्र्यंबकेश्वर में योग यात्रा को आगे बढ़ाएंगे।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह तमिलनाडु के कोयंबटूर में योग कार्यक्रम में सम्मिलित होंगे। One of the foremost proponents of yoga and one who has made indelible mark on the front of yoga is from Mysuru, Padma Vibhushan Shri B.K.S. Iyengar. He was awarded Padma Shri in 1991, Padma Bhushan in 2002 and 2014 Padma Vibhushan. He is from Mysuru. Shri Shri Ravi Shankar is from Bengaluru and awarded Padma Vibhushan in 2016. And Sri H.R. Nagendraji was awarded Padma Shri in 2016. And the latest one in the list is Sadhguru Jaggi Vasudevji with Padma Vibhushan. Yoga is a code to connect people with life and to reconnect mankind with nature. It expands our limited sense of self to see our families, societies, mankind as extensions of our own self. Yoga guarantees wellness as fitness. Yoga is not merely an exercise, but a way to attain peace through physical, mental, and spiritual well-being. Yoga is a symbol of universal aspirations for health and well-being. It is health assurance at zero budget. Yoga at Mysuru is based on the concept of one sun and one earth. 8वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का मुख्य आयोजन स्थल मैसूर पैलेस का ये भव्य परिसर अनुशासित अंदाज में, जहां हजारों की संख्या में योग साधक अपना स्थान ग्रहण कर रहे हैं। कर्नाटक की सांस्कृतिक राजधानी मैसूरु का योग के क्षेत्र में गौरवशाली इतिहास रहा है और आज उसी इतिहास में एक नया स्वर्णिम अध्याय जुड़ने जा रहा है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के आयोजन के रूप में। ड्यूरिंग द टाइम्स ऑफ पैंडेमिक योगा lent a divine support to people to breathe out of the breathlessness that was throttling the people. Yoga gave the hope to people to hold on to survive and come out of panic of pandemic. The world realized the clutch of yoga towards purposeful life pattern, moving a little away from the routine of mundaneness that they had settled into. इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में न केवल मैसूर में बल्कि सारे देश में और सारी दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस से हजारों लाखों की संख्या में लोग जुड़ रहे हैं और योग की इस विधा से अपने आप को आत्मसात करके गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं। इस वर्ष बेहद खास गार्डियन रिंग कार्यक्रम का भी आयोजन हो रहा है। ये विश्वव्यापी कार्यक्रम है जिसमें भारतीय मिशन्स द्वारा विदेशों में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कार्यक्रम की डिजिटल थीम को एक साथ कैप्चर किया जाएगा और इसकी शुरुआत सबसे पहले लैंड ऑफ राइजिंग सन के नाम से मशहूर देश यानी जापान से होने वाली है। और सारी दुनिया में हम बड़े गर्व के साथ कह सकते हैं कि योग की जो गौरव यात्रा है वो बेहतरीन अंदाज में आगे बढ़ रही है और आज मुख्य आयोजन स्थल के रूप में मैसूर शहर में मैसूर पैलेस के इस भव्य परिसर में आयोजन हो रहा है। गार्डियन रिंग शोकेसेस सेलिब्रेशंस ऑफ योगा इन 75 कंट्रीज अलोंग विद द मूवमेंट ऑफ सन इन 16 टाइम जोन्स एंड यू कैन व्यू इट ऑन डीडी इंडिया एंड दिस हैज बिगन ऑलरेडी फ्रॉम द लैंड ऑफ राइजिंग सन जापान। And there are 75 iconic locations across India where, as a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav, this International Yoga Day practice is on at 75 iconic locations. Yog Divas ki vyapakta aur iski mahatta ko sare vishw ne पहचाना है, जाना है और सारी दुनिया को भारत की एक अलौकिक
अप्रतिम भेंट है योग कला। इस वर्ष के योग दिवस आयोजन का एक और खास महत्व है कि देश के ग्रामीण इलाकों में स्थित जो कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं, उनको भी योग दिवस के इस महायोजन से जोड़ा गया है। इसके अलावा कम्युनिटी रेडियो स्टेशंस के माध्यम से भी आम जनता को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के खास आयोजन से जोड़ने का अभिनव प्रयास हुआ है और उसी का परिणाम है कि लाखों की संख्या में आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर आम जनता हर खासो आम इस आयोजन से जुड़ रहे हैं और मुख्य आयोजन स्थल मैसूर पैलेस का ये भव्य परिसर जो पर्यटकों का स्वर्ग कहा जाता है, जहां बड़ी संख्या में पर्यटन स्थल उपस्थित हैं, सांस्कृतिक वैभव की एक अनोखी परंपरा है, स्थापत्य कला का अनुपम नमूना है ये मैसूर पैलेस जिसके परिसर में मुख्य आयोजन हो रहा है। Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ji is on the dais and Rajamata Pramoda Devi is there on the dais to welcome Sri Modi ji and Sri Yaduveer Narasimha Dutt ji is on the dais and Honorable Prime Minister is right here. Mananiya Pradhan Mantri Sri Narendra Modi ka agman upasthit jan samuh ka abhivadan karte hue Kendriya Ayush Mantri Sri Sarvanand Sonowal, कर्नाटक के राज्यपाल श्री थावरचंद गहलोत और कर्नाटक राज्य के मुख्यमंत्री श्री बसवराज एस बोम्मई भी मंच पर उपस्थित। जनसमूह आह्लादित है, उत्साहित है, उल्लसित है इस अंतर्राष्ट्रीय योग समारोह का हिस्सा बनकर। As you know, ladies and gentlemen, this year we are also celebrating 75 years of our independence. तो आइए इस साल जब हम अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, इस अमृत रूपी योग से मानवता की ओर बढ़े और वैदिक काल की ही तरह एक बार फिर भारत के ही द्वार से शुरू हो मानवता के लिए योग क्रांति। And this Yoga Kranti, the Yoga for Humanity, ladies and gentlemen, is starting from this very majestic state of Karnataka under the leadership of our Honorable Prime Minister. So at the very onset, may I request you to please rise at your positions for the state anthem as we extend our love and respect for our Karnataka, Namma Karnataka, with the state anthem, Nada Geete. गंधद चंदद हुन्निन गणिये
भारत जय कर्नाटक. प्लीज टेक योर सीट्स. मैसूरू जैसे भारत के आध्यात्मिक केंद्रों ने जिस योग ऊर्जा को सदियों से पोषित किया, आज वो योग ऊर्जा विश्व स्वास्थ्य को दिशा दे रही है. आज योग वैश्विक सहयोग का पारस्परिक आधार बन रहा है. आज योग मानव मात्र को निरोग जीवन का विश्वास दे रहा है. हम आज सुबह से देख रहे हैं कि योग की जो तस्वीरें कुछ वर्ष पहले केवल घरों में आध्यात्मिक केंद्रों में दिखती थी, वो आज विश्व के कोने कोने से आ रही. ये तस्वीरें आत्मिक बोध के विस्तार की तस्वीरें हैं. ये तस्वीरें एक सहज, स्वाभाविक और सांझी मानवीय चेतना की तस्वीरें हैं. खास तौर पर तब जब दुनिया ने बीते दो सालों में सदी की इतनी बड़ी महामारी का सामना किया, इन परिस्थितियों में देश द्वीप महाद्वीप की सीमाओं से ऊपर योग दिवस का ये उत्साह, ये हमारी जीवटता का भी प्रमाण है. योग अब एक वैश्विक पर्व बन गया है. योग किसी व्यक्ति मात्र के लिए नहीं, संपूर्ण मानवता के लिए है. इसलिए इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम है योगा फॉर ह्यूमैनिटी. मैं इस थीम के जरिए योग के इस संदेश को पूरी मानवता तक पहुंचाने के लिए यूनाइटेड नेशंस का और सभी देशों का हृदय से धन्यवाद करता हूं. मैं दुनिया के सभी नागरिकों का भी सभी भारतीयों की तरफ से अभिनंदन करता हूं. साथियों, योग के लिए हमारे ऋषियों ने, हमारे महर्षियों ने, हमारे आचार्यों ने कहा है, शांतिम योगिन विंदति. इट मीन्स योगा ब्रिंग पीस फॉर अस. द पीस फ्रॉम योगा इज नॉट ओनली फॉर इंडिविजुअल्स. योगा ब्रिंग्स पीस टू अवर सोसाइटी. योगा ब्रिंग पीस टू अवर नेशंस एंड द वर्ल्ड. एंड योगा ब्रिंग्स पीस टू अवर यूनिवर्स. This might feel an extreme thought to someone, but our Indian sages have answered this with a simple mantra. Yat pinde tat brahmande. This whole universe starts from our own body and soul. The universe starts from us, and yoga makes us conscious of everything within us and builds a sense of awareness. It starts with self-awareness and proceeds to awareness of the world. When we become aware of ourselves and our world, we begin to spot
things that need to be changed, both in ourselves and in the world. These may be individual lifestyle problems or global challenges like climate change and international conflict. Yoga makes us conscious, competent, and compassionate towards these challenges. Millions of people with a common consciousness and consensus, millions of people with inner peace will create an environment of global peace. That's how yoga can connect the people. That's how yoga can connect the countries. And that's how yoga can become a problem solver for all of us. साथियों, भारत में हम इस बार योगा दिवस हम एक ऐसे समय पर मना रहे हैं जब देश अपनी आजादी के 75वें वर्ष का पर्व मना रहा है, अमृत महोत्सव मना रहा है। योग दिवस की ये व्यापकता, ये स्वीकार्यता भारत की उस अमृत भावना की स्वीकार्यता है जिसने भारत के स्वतंत्रता संग्राम को ऊर्जा दी थी। इसी भावना को सेलिब्रेट करने के लिए आज देश के 75 अलग अलग शहरों के 75 ऐतिहासिक स्थलों के साथ ही अन्य नगरों के लोग भी ऐतिहासिक स्थानों पर योग कर रहे हैं। जो ऐतिहासिक स्थान भारत के इतिहास के साक्षी रहे, जो स्थान सांस्कृतिक ऊर्जा के केंद्र रहे, वो आज योग दिवस के जरिए एक साथ जुड़ रहे हैं। इस मैसूर पैलेस का भी इतिहास में अपना एक विशेष स्थान है। भारत के ऐतिहासिक स्थलों पर सामूहिक योग का अनुभव भारत के अतीत को, भारत की विविधता को और भारत के विस्तार को एक सूत्र में पिरोने जैसा है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हमने इस बार गार्डियन रिंग ऑफ योगा, ये गार्डियन रिंग ऑफ योगा का ऐसा ही अभिनव प्रयोग आज पूरे विश्व भर में हो रहा है। दुनिया के अलग अलग देशों में सूर्योदय के साथ, सूर्य की गति के साथ लोग योग कर रहे हैं, योग से जुड़ रहे हैं। जैसे जैसे सूर्य आगे बढ़ रहा है, उदय हो रहा है, उसकी प्रथम किरण के साथ अलग अलग देशों में लोग साथ जुड़ते जा रहे हैं। पूरी पृथ्वी के चारों ओर योग की रिंग बन रही है। यही है गार्डियन रिंग ऑफ योगा। योग के ये प्रयोग स्वास्थ्य, संतुलन और सहयोग की अद्भुत प्रेरणा दे रहे हैं। साथियों, दुनिया के लोगों के लिए योग आज हमारे लिए केवल पार्ट ऑफ लाइफ नहीं है, प्लीज रिमाइंड, ये पार्ट ऑफ लाइफ नहीं है बल्कि योग अब वे ऑफ लाइफ बन रहा है। हमारा दिन योग के साथ शुरू हो, इससे बेहतर शुरुआत क्या हो सकती है। लेकिन हमें योग को किसी एक खास समय और स्थान तक ही सीमित नहीं रखना है। हमने देखा भी है, हमारे यहाँ घर के बड़े, हमारे योग साधक दिन के अलग अलग समय में प्राणायाम करते हैं। कई लोग अपने ऑफिस में भी काम के बीच में कुछ देर दंडासन करते हैं, फिर दोबारा काम शुरू करते हैं। हम कितने भी तनावपूर्ण माहौल में क्यों ना हो, कुछ मिनट का ध्यान हमें रिलैक्स कर देता है, हमारी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है। इसलिए हमें योग को एक अतिरिक्त काम के तौर पर नहीं लेना है।
हमें योग को जानना भी है, हमें योग को जीना भी है, हमें योग को पाना भी है, हमें योग को अपनाना भी है, और हमें योग को पनपाना भी है। और जब हम योग को जीने लेंगे, योग दिवस हमारे लिए योग करने का नहीं बल्कि अपने स्वास्थ्य, सुख और शांति को सेलिब्रेट करने का माध्यम बन जाएगा। साथियों, आज समय है कि हम योग से जुड़ी अनंत संभावनाओं को साकार करें। आज हमारे युवा बड़ी संख्या में योग के क्षेत्र में नए नए आइडियाज के साथ आ रहे हैं। इस दिशा में हमारे देश में आयुष मंत्रालय ने स्टार्टअप योगा चैलेंज भी लॉन्च किया है। योग के अतीत को, योग की यात्रा को और योग से जुड़ी संभावनाओं के लिए यहां मैसूर के दशहरा ग्राउंड में इनोवेटिव डिजिटल एग्जीबिशन भी लगी है। मैं देश के और दुनिया के सभी युवाओं में से इस तरह के प्रयासों से जुड़ने का आह्वान करता हूं। मैं वर्ष 2021 के लिए प्राइम मिनिस्टर अवार्ड फॉर आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन फॉर प्रमोशन एंड डेवलपमेंट ऑफ योगा के जो विनर्स हैं, मैं उन सभी विनर्स को हृदय से बहुत बहुत बधाई देता हूं। मुझे विश्वास है योग की ये अनादि यात्रा अनंत भविष्य की दिशा में ऐसे ही अनवरत चलती रहेगी। हम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयः के भाव के साथ एक स्वस्थ और शांतिपूर्ण विश्व को योग के माध्यम से भी गति देंगे। इसी भाव के साथ आप सभी को एक बार फिर योग दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। कोटि कोटि धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी, सभी को योग के लिए प्रोत्साहित करने के लिए और अपने संदेश से सभी में एक नई ऊर्जा जागृत करने के लिए। और अब माननीय प्रधानमंत्री जी आप सभी के साथ योगाभ्यास करेंगे। आपसे निवेदन है कि आप अपने स्थान पर ही बैठे रहें। दिव्य सजनों, प्रातः की सुंदर बेला में योग की प्राचीन परंपरा आज जब यहाँ पर अंगड़ाई ले रही है, हमारे प्रधानमंत्री जी हमारे योग गुरु की भूमिका में इस योग पर्व का नेतृत्व कर रहे हैं। ये नया सवेरा हमारे लिए नई राह लेकर आया है। आइए योग के माध्यम से नई आशा की किरण जागृत करें, हम योग के लिए तैयार हो जाएं। The yoga is going to be demonstrated here and you can also see it on your screens. You are requested to please follow the instructions. आगे के कार्यक्रम के संचालन के लिए मैं आदरपूर्वक आमंत्रित करती हूँ डॉक्टर ईश्वर बसवर रेड्डी जी को, डायरेक्टर मुरारजी देसाई नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ योगा आयुष मंत्रालय। नमस्कार, सुप्रभातम। नाड देवता माँ चमुंडी के चरणों में नमन करते हुए मैसूर पैलेस के प्रांगण में आप सबका हार्दिक स्वागत है। ಐತಿಹಾಸಿಕ ಮೈಸೂರು ಅರಮನೆಯ ಪ್ರಾಂಗಣದಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತಿರುವ ಎಲ್ಲ ಯೋಗ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ, ಸುಸ್ವಾಗತ। ಆಯೆ ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಸೇ ಹಮ್ ಸಬ್ ಯೋಗಾಭ್ಯಾಸ ಪ್ರಾರಂಭ ಕರೆಂಗೆ। ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯ ಮೂಲಕ ಯೋಗಾಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡೋಣ। ಕಿಸಿ ಭಿ ಧ್ಯಾನಾತ್ಮಕ ಆಸನ ಮೇ बैठ जाइए। सभी लोग बैठेंगे, सभी लोग बैठ जाइए, किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाइए। ध्यानात्मक आसन दल्ली कुळितुकोळ्ळि। दयविट्टु प्रार्थना के लिए आंखों को बंद कीजिए। नमस्कार मुद्रा में हाथों को जोड़ लीजिए।
प्रार्थनेगागी कन्नुगळन्नु मुच्ची कई जोड़िसी नमस्कार मुद्रे धारण माड़ी सभी एक स्वर में तीन बार ओंकार का उच्चारण करेंगे। तत्पश्चात प्रार्थना आरंभ करेंगे। मूरु बारी ओंकारवन्नु उच्चारणे माडुत्ता प्रार्थनेयन्नु प्रारंभिसोण। संगच्छत्वं संवदत्वं सम्मो मनांसि जानता देवाभागं यथा पूर्वे संन्यानाना उपासते संन्यानाना उपासते। ओम शांति शांति शांति। आंखें खोले, हाथों को वापस घुटनों पर रखिए, कन्नुगळन्ना तेरेरी कैगळन्ना मोळकालुगळ मेलिरिसि। अब योगिक चालन क्रियाओं का अभ्यास करेंगे। ईगा योगिक चालन क्रियागळ अभ्यासवन्नु प्रारंभिसोण। अपने स्थान पर खड़े हो जाइए। निम्म स्थळदल्लि एद्दु निंतुकोळ्ळि। चालन क्रियाओं का अभ्यास शरीर को लचीला बनाता है। चालन क्रिया अभ्यासदिंद शरीरवन्नु सरळगोळिसुत्तदे। गर्दन की क्रियाओं के साथ प्रारंभ करेंगे। कुत्तिगे क्रियेगळु, गर्दन को आगे और पीछे झुकाने का अभ्यास करेंगे। कुत्तिगेयन्नु हिंदे मत्तु मुंदे बागिसुव अभ्यास। पैरों में 2 इंच का अंतर रखिए। कालुगळ नडुवे 2 इंचिन अंतरविरलि। हाथों को कमर पर रखिए। कैगळन्नु सोंटद मेलिडि। श्वास लीजिए, उसिरन्नु तेगेदुकोळ्ळि। श्वास छोटे हुए सिर को धीरे से आगे झुकाई, उसिरन्नु बिडुत्ता कुत्तिगेयन्नु मुंदे बागिसि। श्वास भरते हुए सिर को पीछे की ओर ले जाइए, उसिरन्नु ओळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता कुत्तियन्नु हिंदक्के बागिसि। एक बार पुनः श्वास छोड़ते हुए सिर को आगे झुकाइए, उसिरन्नु होर हाकुत्ता तलेयन्नु निधानवागि मुंदक्के बागिसि। श्वास भरते हुए सिर को पीछे ले जाइए, उसिरन्नु तेगेदुकोळ्ळुत्ता तलेयन्नु हिंदक्के बागिसि। श्वास छोड़ते हुए सिर को सामान्य स्थिति में ले आइए, उसिरन्नु बिडुत्ता तलेयन्नु सहज स्थितिगे तन्नि। गर्दन दाई तथा बायि ओर झुकाने का अभ्यास करेंगे। कुत्तिगेयन्नु बलक्के मत्तु एडक्के बागिसुव अभ्यास। श्वास लीजिए, उसिरन्नु तेगेदुकोळ्ळि। श्वास छोड़ते हुए सिर को दाई तरफ झुकाइए, उसिरन्नु बिडुत्ता तलेयन्नु निधानवागि बलक्के तिरुगिसि। श्वास भरते हुए सिर को वापस ले आइए, उसिरन्नु तेगेदुकोळ्ळुत्ता तलेयन्नु समस्थितिगे तन्नि। श्वास छोड़ते हुए सिर को बायि तरफ झुकाइए, उसिरन्नु होरहाकुत्ता तलेयन्नु एडभागक्के बागिसि। श्वास भरते हुए सिर को वापस ले आइए, उसिरन्नु ओळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता तलेयन्नु समस्थितिगे तन्नि। एक बार पुनः श्वास छोड़ते हुए सिर को दाई तरफ झुकाए, मोत्तम्मे उसिरन्नु होरहाकुत्ता तलेयन्नु बलक्के बागिसि। श्वास भरते हुए सिर को वापस ले आइए, उसिरन्नु ओळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता तलेयन्नु समस्थितिगे तन्नि। श्वास छोड़ते हुए सिर को बायि तरफ झुकाइए, उसिरन्नु बिडुत्ता तलेयन्नु एडभागक्के बागिसि। श्वास भरते हुए सिर को सामान्य स्थिति मेले आइए, उसिरन्नु ओळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता तलेयन्नु समस्थितिगे तन्नि। गर्दन दाई और बायि ओर मोड़ने का अभ्यास करेंगे। ಎಡ ಮತ್ತು ಬಲಕ್ಕೆ ಕುತ್ತಿಗೆಯನ್ನು ತಿರುಗಿಸುವ ಅಭ್ಯಾಸ।
श्वास लीजिए। श्वास छोड़ते हुए सिर को दाई तरफ ले जाइए। उसे बढ़ता तलिया न बलक की तिरगुसी श्वास भरे वापस आइए। उसे न तेजकोलता समस्थिति के बनी। अब श्वास छोड़ते हुए सिर को बाई तरफ लाइए। उसे नाकुता तलिया ने अड़क की तिरगुसी श्वास भरते हुए वापस आइए। उसे वलगे तेजकोलता समस्थिति के बनी। इस क्रिया को एक बार पुनः दोहराइए। इदे क्रिया मतों में पुनरावर्तिस। श्वास भरते हुए सिर को सामान्य स्थिति में ले आइए। उसे वड़गे तेलता तलिया समस्थिति के तन। गर्दन घुमाने का अभ्यास करेंगे। कुत्तिगेन तिरुगिसुव अभ्यास। श्वास लीजिए। उसे तेजी श्वास छोड़ते हुए सिर को आगे की ओर झुकाइए। उसे होता कुत्तिगेन मुंदक के बागसी श्वास प्रश्वास के साथ सिर को घड़ी की सुई की दिशा में दो बार घुमाइए। उसे वड़गे तेलता बलभागद तलिया प्रदक्षिणाकार एरडु सारी तिरुगिसी। इस क्रिया को घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में भी दो बार दोहराइए। उसे तेजकोलता तलिया प्रदक्षिणाकार अप्रदक्षिणाकार एरडु बारी तिरुगिसी। श्वास लेते हुए सिर को सामान्य स्थिति में ले आइए। उसरना तेगेदुकोंडु तलियन्न समस्थिति के तन्नी। हाथों को पुनः अपनी जगह लिया जाइए। कईगळन्न यथास्थितियल्लिडि। अब हम स्कंद चालन का अभ्यास करेंगे। स्कंद चालन श्वास भरते हुए दोनों भुजाओं को बगल से ऊपर उठाइए। उसरना तेगेदुकोळ्ळुत्ता कईगळन्न मेलक्केत्ति श्वास छोड़ते हुए हाथों को वापस ले आइए। उसरन्नु बिडुत्ता कईगळन्न केळगिळिसि पुनः एक बार श्वास लीजिए। भुजाओं को ऊपर उठाइए। पूरा स्ट्रेच कीजिए। श्वास छोड़ते हुए हाथों को सामान्य स्थिति में ले आइए। उसरन्नु बिडुत्ता कईगळन्न केळगे तन्नि। ईग नावु स्कंद चक्र का अभ्यास करेंगे। श्वास लेते हुए अपने हाथों को बगल से कंधों की ऊंचाई तक ले आइए। उसरन्नु वळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता एरडु कईगळन्न भुजद वरेगे एत्ति श्वास छोड़ते हुए अपने उंगलियों को अपने कंधे पर रखिए। उसर बुड़ता कई बेरड़गण भुजद में लिरसी दोनों कोहनियों को आगे से पीछे की ओर दो बार घुमाइए। एरडू मणकईगळन्नु प्रदक्षिणाकारवागि एरडु बारे तिरुगिसि। अब विपरीत दिशा से भी यह अभ्यास श्वास प्रश्वास के बाद दो बार कीजिए। विरुद्ध दिक्कि अभ्यास एरडु मारी श्वास छोड़ते हुए दोनों भुजाओं को वापस ले आइए। उसरन होरागुत्ता कईगळन्न यथास्थितिगे तन्नि। अगला अभ्यास कटी चालन क्रिया। पैरों के बीच थोड़ी दूर बनाइए। पादगळ मध्य अंतर विरली। हाथों को कंधे की सीध में सामने की ओर उठाइए। अंगैगळु परस्परव एदुरवागिरुवंते तोळुगळन्नु मेलेत्ति श्वास लीजिए। श्वास छोड़ते हुए शरीर को दाई तरफ घुमाए। दाई तरफ श्वास भरते हुए अपने शरीर को सीधा कीजिए। उसरन तेगेदुकोळ्ळुत्ता शरीर समस्थितिगे तन्नि। श्वास छोड़ते हुए शरीर को बाई तरफ घुमाए। श्वास भरते हुए शरीर को सीधा कीजिए। उसरन श्वास इस क्रिया को दो बार और दोहराइए। और एक बार श्वास लीजिए। श्वास छोड़िए। पूरा ट्विस्ट करना है शरीर को। श्वास छोड़ते हुए हाथों को भी वापस ले आइए। उसरन्नु बिडुत्ता एरडु कैगळन्नु केळगिळिसि विश्रांति माडि। घुटने की चलन क्रिया का अभ्यास करेंगे। मोळकालुगळ चलन क्रिया अभ्यास। श्वास भरते हुए अपने हाथों को कंधे की स्तर तक सामने ले आइए। उसरन्नु तेगेदुकोळ्ळुत्ता मोळकालुगळन्नु कुळितुकोळ्ळुव भंगिगे तन्नि। श्वास छोड़ते हुए बैठने के स्थिति में आ जाइए। उसरन्नु बिडुत्ता तम्म मोळकालुगळन्नु मडिसि श्वास भरते हुए वापस आइए। उसरन्नु तेगेदुकोळ्ळुत्ता यथास्थितिगे बन्नि। श्वास छोड़ते हुए पुनः बैठने के स्थिति में आइए। उसरन्नु होरगे हाकुत्ता पुनः कुळितुकोळ्ळि श्वास भरते हुए वापस आइए।
मदन स्थिति के बननी, श्वास छोड़ते हुए हाथों को नीचे ले आइए, विश्राम कीजिए, विश्राम। अब हम योगासनों का अभ्यास करेंगे। ಈಗ ನಾವು ಯೋಗಾಸನಗಳ ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡೋಣ. ಮೊದಲ ಅಭ್ಯಾಸ ತಾಡಾಸನ. ಪೈರೋಕ್ಕೆ ಬೀಚ್ 2 ಇಂಚ್ ದೂರಿ ಬನಾಯಿ, ಕಾಲುಗಳ ಮಧ್ಯೆ 2 ಇಂಚ್ಗಳ ಅಂತರ ಇರಲಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹೇ ಹಾಥೋಕ್ಕೆ ಸಾಮನೆ ಸೇ ಕಂಧೋಕ್ಕೆ ಸ್ತರ ತಕ್ ಲೇ ಆಯಿ. ಉಸರ್ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೇ ಹೇ ದೋನೋ ಹಾಥೋಕ್ಕೆ ಉಂಗ್ಲಿಯೋ ಮೇ ಆಪಸ್ ಮೇ ಫಸಾಯಿ, ಕೈ ಬೆರಳುಗಳನ್ನು ಜೋಡಿಸಿ, ಹಥೇಲಿಯೋಕ್ಕೆ ಉಲ್ಟಾ ಕೀಜಿಯೇ, ಹಸ್ತಗಳನ್ನು ತಿರುಗಿಸಿ, ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹೇ ಹಾಥೋಕ್ಕೆ ಉಪ್ಪರ್ಸೆ ಲೇ ಆಯಿ. ಉಸಿರು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ತಾ ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲೆತ್ತಿ ಮೇಲೆತ್ತಿ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ, ಏಡಿಯೋಂಕು ಉಠಾಯಿ ಪಂಜೋಪರ್ ಸಂತುಲನ ಬಣಾಯಿ, ಹಿಮ್ಮಡಿಗಳನ್ನು ಮೇಲೆತ್ತಿ ಸಮತೋಲನ ಕಾಯ್ದುಕೊಳ್ಳಿ. ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಆಸನ ಮೇ ಬನೆ ರಹಿ. ತಾಡಾಸನ ಶರೀರ ಮೇ ಸಂತುಲನ ಅವರ ದೃಢತಾ ಪ್ರದಾನ ಕರ್ತಾ ಹೇ. ಏಡಿಯೋಂಕು ವಾಪಸ್ ಲೇ ಆಯಿ, ಹಿಮ್ಮಡಿಗಳನ್ನು ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಗೆ ತನ್ನಿ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟಿ ಹೇ ಹಾಥೋಕ್ಕೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ಸ್ಥಿತಿ ಮೇಲೆ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಕೈಗಳನ್ನು ಸಾಮಾನ್ಯ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಬನ್ನಿ. ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜೆ, ವಿಶ್ರಾಂತಿ. ವೃಕ್ಷಾಸನ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟಿವೆ ದಾಯನೆ ಪ್ಯಾರ್ಕೋ ಮೂಡಿಯೇ, ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗೆ ಹಾಕುತ್ತಾ ಬಲಗಾಲನ್ನು ತಿರುಗಿಸಿ, ದೈನೆ ತಲ್ವೇಕೋ ಬಾಯ ಪ್ಯಾರ್ಕಿ ಜಂಗಾಪರ್ ರಕ್ಷಣೆಕ ಪ್ರಯಾಸ ಕೀಜೆ. ಎಡಗಾಲಿನ ಹಿಮ್ಮಡಿಯನ್ನು ಎಡಗಾಲಿನ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಇಡಲು ಪ್ರಯತ್ನಿಸಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೇವಿ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋಂಕು ಉಪ್ಪರ್ ಉಠಾಯಿ, ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರಾ ಬಣಾಯಿ. ಪೂರಾ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಕರ್ತೆ ಹುಯೇ ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರಾ ಕರೆಂಗೆ. ವೃಕ್ಷಾಸನ ಕಾ ಸ್ಥಿತಿ ಮೇ ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಇಸ್ ಆಸನ ಮೇ ಬನೆ ರಹೆ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಹಾಥೋಂಕೋ ಔರ್ ಪೈರೋಂಕೋ ನೀಚೆ ಲೇ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ಹೊರಗೆ ಹಾಕುತ್ತಾ ಎರಡೂ ಕೈಗಳನ್ನು ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಕೆಳಗೆ ತನ್ನಿ. ಅಬ್ ಬಾಯ ಪ್ಯಾರ್ಕೋ ಮೂಡ್ತೆ ಹುಯೇ ದಾನೆ ಪ್ಯಾರ್ಕೋ ಜಂಗಾಪರ್ ರಕ್ಕಿ. ಎಡಗಾಲನ್ನು ಮಡಚಿ ಬಲಭಾಗದ ತೊಡೆಯ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇಡಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೇ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋಂಕು ಉಪ್ಪರ್ ಉಠಾಯಿ, ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರಾ ಬಣಾಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ. ತುಂಬ ಸುಂದರವಾದಂಥ ದೃಶ್ಯ. ಚಾಮುಂಡಿಗೆ ನಮ್ಮ ನಮನ, ಮಾ ಚಾಮುಂಡಿಗೆ ನಮ್ಮ ನಮನ. ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಹಾಥೋ ಅವ್ರ ಪೈರಂಕು ನೀಚೇಲೆ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಕೈ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಕೆಳಗೆ ತನ್ನಿ. ಸ್ವಲ್ಪ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ಪಡೆಯಿರಿ, ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ. ಅಗಲ ಅಭ್ಯಾಸ ಪಾದ ಹಸ್ತಾಸನ. ಅಪ್ನ ಪೈರೋಂಕೆ ಬೀಚ್ 4 ಇಂಚ್ ಕಾ ಅಂತರ ರಕ್ಕಿ, ಕಾಲುಗಳ ಮಧ್ಯೆ 4 ಇಂಚುಗಳ ಅಂತರವಿರಲಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೇ ಹಾಥೋಂಕೋ ಸಾಮನೆ ಸೇ ಉಪ್ಪರ್ ಉಠಾಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ತಾ ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆಳೆದು ಶರೀರಕ್ಕೂ ಉಪ್ಪರಿಕೆ ಓರ್ ಕೀಚಿ ಶರೀರವನ್ನು ಹಿಗ್ಗಿಸಿ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಯಥಾ ಪ್ರಕಾರ ಆಗೇ ಜುಕಿಯೇ. ಪ್ಲೀಸ್ ಬೆಂಡ್ ಫಾರ್ವರ್ಡ್ ಅಕಾರ್ಡಿಂಗ್ ಟು ಯುವರ್ ಕೆಪಾಸಿಟಿ. ಅಪ್ನೆ ಹಥೇಲಿಯೋಂಕೋ ಪೈರಕ್ಕೆ ಪಂಜೋಂಕೆ ಪಾಸ್ ರಕ್ಕಿಯೆ. ಕೈಗಳನ್ನು ಪಾದದ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇಡಿ. ತಲೆಯನ್ನು ಮೊಳಕಾಲುಗಳಿಗೆ ತಾಗಿಸಿ. ಲೆಟ್ ದ ಹೆಡ್ ಟಚ್ ಯುವರ್ ನೀ ಇಫ್ ಪಾಸಿಬಲ್. ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಆಸನ ಮೇ ಬನೆ ರಹಿ. ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಆಸನದ ಸಮತೋಲವನ್ನು ಕಾಯ್ದುಕೊಳ್ಳಿ. ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೇವಿ ಹಥೇಲಿಯೋಂಕು ಉಪ್ಪರ್ ಉಠಾಯಿ ಅವ್ರ ಶರೀರಕ್ಕೆ ಸೀದಾ ಕೀಜಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನಿಧಾನವಾಗಿ ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಎರಡೂ ಕೈಗಳನ್ನು ಕೆಳಗಿಳಿಸಿ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ. ಅಬ್ ಹಮ್ ಅರ್ಧ ಚಕ್ರಾಸನ ಕಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಕರೆಂಗೆ. ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋಂಕು ಕಮರ್ಕೆ ಪೀಚೆ ರಕ್ಕಿ, ನಿಮ್ಮ ಕೈಗಳನ್ನು ಸೊಂಟದ ಮೇಲೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೇ ಸಿರ್ ಅವ್ರ ಕಮರ್ಕು ಪೀಚೆಯಲ್ಲೇ ಜಾಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ಒಳಗೆ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ತಲೆ ಮತ್ತು ಸೊಂಟವನ್ನು ಹಿಂದಕ್ಕೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗಿ. ಶ್ವಾಸ ಚೂಡಿಯೇ ಅವ್ರ ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಆಸನ ಮೇ ಬನೆ ರಹಣೆ ಕಾ ಪ್ರಯಾಸ ಕೀಜಿ. ಆಸನವನ್ನು ಸಮಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಕಾಯ್ದುಕೊಳ್ಳಿ. ಸುಂದರವಾದಂಥ ಅಭ್ಯಾಸ ಕ್ರಮ ಈ ಆಸನ. ಶ್ವಾಸನ ಕ್ಷಮತಾಕು ಬಡಾತಾ ಹೇ. ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೇ ಸಿರಕು ವಾಪಸ್ ಲೇ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ತಲೆಯನ್ನು ದೇಹವನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋಂಕು
सामान्य स्थिति में ले आइए और विश्राम कीजिए। अगला आसन त्रिकोणासन। दोनों पैरों के बीच 3 से 4 फीट की दूरी बनाए। एरडू कालुगळ नडुवे 3 से 4 अडिगळ अंतरविरली। श्वास लेते हुए दोनों हाथों को बगल से कंधों की ऊंचाई तक ले आई। उसरन ओळगे तेगेदुकोळ्ळुत्ता एरडू कैगळन्नु भुजदवरेगे मेलेत्ति दाये पैर के पंजे को दाई तरफ घुमाई। बलपादवन्नु बलबदिगे तिरुगिसि श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे दाई तरफ झुकते जाए। उसरन बिड़ता निधान वागी बलबागे के बागी दाए हाथ को दाए पैर के पीछे रखिए। बलगई बलपाद दिंदे यड़से अपने सिर को ऊपर उठाए और मध्यमा उंगली को देखिए। तलियन मेले केत्ति यड़गई मध्य बेरड़न नोड़ प्रयास माड़ी। इस आसन में कुछ देर बने रही। अब श्वास भरते हुए वापस आइए। उसरन वड़गिता यथास्थिति के बनी अपने दाहिने पैर के पंजे को सीधा कर लीजिए। पादवन्न नेरवागिरिसि अब बाये पैर के पंजे को बाई तरफ घुमाए। एडगालिन पादवन्न एडबदिगे तिरुगिसि श्वास छोड़ते हुए बाई तरफ झुकते जाए। निधानवागि उसरन बिड़ता एडभागक्के बागि बाये हाथ को बाये पैर के पीछे रखिए। अपने सिर को ऊपर की ओर घुमाए और मध्यमा उंगली को देखिए। तलियन्न मेलक्के तिरुगिसि मध्यद बेरडन्न नोडुव प्रयास माडि। आसन में कुछ देर बने रहे। श्वास भरते हुए वापस आइए। उसरन तेगेदुकोळ्ळुत्ता मरळि बन्नि अपने बाये पैर को पंजे को सीधा कर लीजिए। एडगालिन पादवन्न नेरवागिरिसि दोनों पैरों को मिलाइए और हाथों को भी वापस ले आइए। विश्राम कीजिए। एरडू कालुगळन्न कूडिसि एरडू कैगळन्न यथास्थितिगे तन्नि। अब हम बैठकर किए जाने वाले आसनों का अभ्यास करेंगे। ईगा कुळितु माडुव आसनगळन्नु अभ्यास माडोण। आराम से बैठ जाइए। निधानवागि एल्लरू कुळितुकोळ्ळि। पैरों को सामने की तरफ सीधा कर लीजिए। निम्म एरडू कालुगळन्नु मुंदक्के चाची हाथों को नितम के पास रखिए। एरडू कैगळन्नु सोंटद पक्कदल्लिडि। कमर सीधा कर लीजिए। बेन्नन्न नेरवागिरिसि इसे दंडासन कहते हैं। इदु दंडासन। अब हम भद्रासन का अभ्यास करेंगे। लेते हुए पैरों को मोड़ते हुए दोनों तलवों को मिलाई। उसरन तेगेदुकोळ्ळुत्ता कालुगळन्न मडिचि हिम्मडिगळन्न सेरिसि श्वास छोटे हुए पंजों को पकड़ लीजिए। उसरन होरहाकुत्ता कालुगळन्न हिडिरि। अपने एडियों को शरीर के तरफ ले जाइए। एरडू पादगळन्नु शरीरद हत्तिरक्के तन्नि। सीधा बैठ जाइए। नेरवागि कुळितुकोळ्ळि। यह आसन महिलाओं के लिए बहुत लाभदायक है। ये आसनवु महिळेयरिगे तुंबा लाभदायकवादंतद्दु। वापस दंडासन में वापस आइए। थोड़ी देर विश्राम कीजिए। पुनः दंडासन स्थितिगे बंदु विश्रांति माडि। अब हम 3 आसनों का घड़ी बनाएंगे। पहला अभ्यास वज्रासन। पैरों को मोड़ते हुए एड़ियों के बीच बैठ जाइए। एरडू कालुगळन्नु मडिचि पादद मेले कुळितुकोळ्ळि। दोनों पैरों के अंगूठे मिले हुए हो। पादद बेरडुगळन्नु कूडिसि हाथों को घुटनों पर रखिए। एरडू कैगळन्नु मळकालिन मेलिडि। कमर और गर्दन को सीधा कीजिए। बेन्नु मत्तु तले नेरवागिरलि। सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहिए। वज्रासन। इसी के आगे हम उष्ट्रासन का अभ्यास करेंगे। अर्ध उष्ट्रासन। अपने घुटनों पर खड़े हो जाइए। एरडू मलकाळुगळ मेले निंतुकोळ्ळि। हाथों को कमर पर रखिए। एरडू कैगळन्नु सोंटद मेले इट्टुकोळ्ळि। श्वास लेते हुए सिर और कमर को पीछे की तरफ झुकाए। उसरन तेगेदुकोळ्ळुत्ता तले मत्तु बेन्नन्न हिंदक्के निधानवागि बागिसि श्वास छोड़िए। सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन के अंतिम घड़ी में रहने का प्रयास कीजिए। अर्ध उष्ट्रासन कमर दर्द को ठीक करने में बहुत सहायक है। श्वास भरते हुए सिर को उठाए और शरीर को सीधा कीजिए।
ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ತಲೆಯನ್ನು ನೇರವಾಗಿರಿಸಿ ಶ್ವಾಸಕೋಡಿಯೇ ವಜ್ರಾಸನಕ ಸ್ಥಿತಿ ಮೇ ಬೈಠ ಜಾಯಿ. ಅಗಲಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಶಶಕಾಸನ. ದೋನೋ ಘಟನೋ ಕೆ ಬೀಚ್ ಕುಚ್ ಇಂಚ್ ಕಿ ದೂರಿ ಬನಾಯಿ. ಎರಡು ಮೊಳಕಾಲುಗಳನ್ನ ಸ್ವಲ್ಪ ಅಗಲ ಮಾಡಿ ಹಥೇಲಿಯೋ ಕೋ ಘಟನೋ ಕೆ ಬೀಚ್ ರಖಿಯೇ. ಎರಡೂ ಕೈಗಳನ್ನು ಮೊಳಕಾಲುಗಳ ಮಧ್ಯೆ ಇಡಿ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಬಿನಾ ನಿತುಂಬಕ್ಕೂ ಉಠಾಯೇ. ಶರೀರ ಕೋ ಆಗೆ ಕಿ ಓರ್ ಖೀಚಿಯೇ. ಪ್ಲೀಸ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಯುವರ್ ಬಾಡಿ ಫಾರ್ವರ್ಡ್ ಆಸ್ ಮಚ್ ಆಸ್ ಪಾಸಿಬಲ್. ಛಾತಿ ಔರ್ ಠೋಡಿ ಕೋ ಜಮೀನ್ ಪೆ ಲಗಾಯಿ. ಛಾತಿ ಔರ್ ಠೋಡಿ ಕೋ ಜಮೀನ್ ಸೆ ಲಗಾಯಿ. ಎದೆ ಮತ್ತು ಗಲ್ಲವನ್ನು ನೆಲಕ್ಕೆ ತಾಗಿಸಿ ಸಹಜ ಶ್ವಾಸೋಚ್ಛ್ವಾಸದೊಂದಿಗೆ ಆಸನದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಿ. ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಆಸನ ಮೇ ಬಣೆ ರಹಿ. ಯಹ ಆಸನ ತನಾವ್ ಔರ್ ಘಬರಾಹಟ್ ಕೋ ಕಮ್ ಕರ್ನೆ ಮೇ ಬಹುತ್ ಮದದಾಯಕ. ಶ್ವಾಸ ಬರ್ತೆ ಹುಯೇ ಸಿರ್ ಕೋ ಉಪರ್ ಉಠಾಯ್. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಶರೀರವನ್ನ ಮೇಲೆ ಕೆತ್ತಿ ಶ್ವಾಸ ಛೋಡಿಯೇ ದೋನೋ ಪೈರೋ ಕೋ ಮಿಲಾಯಿಯೇ. ವಜ್ರಾಸನ ಮೇ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿಯೇ. ಅಗಲಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಉತ್ಥಾನ ಮಂಡೂಕಾಸನ. ದೋನೋ ಘಟನೋ ಕೋ ಫೈಲಾ ಲೀಜಿಯೇ. ಎರಡು ಮೊಳಕಾಳುಗಳನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಅಗಲವಾಗಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಶ್ವಾಸ ಲೇತೆ ಹುಯೇ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋ ಕೋ ಉಪರ್ ಉಠಾಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಎರಡೂ ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲೆ ಕೆತ್ತಿ ಶ್ವಾಸ ಸಿರ್ ಕೋ ಪೀಚೆ ಸೆ ದೋನೋ ಹಾಥೋ ಕೋ ಮೂಡಿಯೇ. ಹಥೇಲಿಯೋ ಕೋ ವಿಪರೀತ ಕಂದೆ ಪರ್ ರಕ್ಕಿಯೇ. ಹಸ್ತಗಳನ್ನು ಒಂದರ ಮೇಲೊಂದು ಹಿಂದ್ಗಡೆ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಪೀಠ ಏವಂ ಗರ್ದನ್ ಕೋ ಸೀದಾ ಕೀಜಿಯೇ. ಕತ್ತು ಮತ್ತು ಬೆನ್ನನ್ನು ನೇರವಾಗಿರಿಸಿ ಸಾಮಾನ್ಯ ಶ್ವಾಸ ಪ್ರಶ್ವಾಸಕ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಕುಚ್ ದೇರ್ ತಕ್ ಆಸನ ಮೇ ಬನೆ ರಹಿ. ಆಸನದ ಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಕಾಯ್ದುಕೊಳ್ಳಿ. ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೇ ಅಪ್ನೆ ದೋನೋ ಹಾಥೋಕ್ಕೂ ಉಪರ್ ಕೀಜಿಯೇ. ಉಸಿರನ್ನ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ. ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟಿ ಹುಯೇ ದೋನೋ ಹಾಥೋಕ್ಕೂ ಘುಟ್ನೆ ಪರ್ಲೆಯಾಯಿ. ಉಸಿರನ್ನ ಬಿಡುತ್ತಾ ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ಮೊಳಕಾಲಿನ ಮೇಲಿಡಿ. ಅಬ್ ಘಟನೋ ಕೋ ಮಿಲಾಯಿ. ವಜ್ರಾಸನ ಮೇ ಬ್ಯಾಟ್ ಜಾಯಿ. ಮೊಳಕಾಲುಗಳನ್ನು ಜೋಡಿಸಿ ವಜ್ರಾಸನದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳಿ. ದೋನೋ ಪೈರೋಂಕೋ ಸೀದಾ ಕರೆ. ದಂಡಾಸನ ಮೇ ಆ ಜಾಯಿ. ಥೋಡಿ ದೇರ್ ಕಿಲೇ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ. ಎರಡು ಕಾಲುಗಳನ್ನು ನೇರ ಮಾಡಿ ದಂಡಾಸನದಲ್ಲಿ ಕುಳಿತು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಮಯ ವಿಶ್ರಾಂತಿ. ವಕ್ರಾಸನ. ಅಬ್ ದಾಯೆ ಪೈರ್ ಕೋ ಮೋಡ್ತೆ ಹುಯೇ. ಪಂಜೆ ಕೋ ಬಾಯಿ ಘುಟ್ನೆ ಕೆ ಪಾಸ್ ರಕ್ಷಿ. ಬಲಗಾಲನ್ನು ಮಡಚುತ್ತಾ ಬಲಪಾದವನ್ನು ಎಡ ಮೊಳಕಾಲಿನ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇಡಿ. ಅಪ್ನೆ ಬಾಯಿ ಹಾತ್ಕೋ ದಾಯೆ ಪಂಜೆಕ್ಕೆ ಪಾಸ್ ರಕ್ಕಿ. ಎಡಗೈಯನ್ನು ಬಲಪಾದದ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿಡಿ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟಿವೆ ಸಿರ್ ಅವ್ರ ಶರೀರಕ್ಕೂ ದಾಯಿ ತರ ಮೂಡಿಯೇ. ಟ್ವಿಸ್ಟ್ ಯುವರ್ ಬಾಡಿ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದ ರೈಟ್ ಸೈಡ್. ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಶರೀರವನ್ನು ಬಲಭಾಗಕ್ಕೆ ತಿರುಗಿಸಿ ವಕ್ರಾಸನ್ ಅರ್ಧಮತ್ಸ್ಯದ ಆಸನ್ ಮಧುಮೇಹ ಕೋ ನಿಯಂತ್ರಣ ಕರ್ನೆ ಮೇ ಬಹುತ್ ಸಹಾಯಕ. ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಭರೆ ವಾಪಸ್ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಮೊದಲನೇ ಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ಅಬ್ ಈ ಆಸನ ಕೋ ಬಾಯಿ ತರಫ್ ಸೇಬಿ ಕರೆಂಗಿ. ಈ ಆಸನವನ್ನು ಎಡಭಾಗದಿಂದಲೂ ಸಹ ಮಾಡೋಣ. ಬಾಯಿ ಪ್ಯಾರ್ ಕೋ ಮೂಡಿಯೇ. ಪಂಜಕ್ಕೋ ದಾಹಿನೆ ಘುಟ್ನೆಕ್ಕೆ ಪಾಸ್ ರಕ್ಕಿ. ನಿಧಾನವಾಗಿ ಬಲಗಾಲನ್ನು ಮಡಚಿ ಎಡಪಾದದ ಮೊಳಕಾಲಿನ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿಡಿ. ಅಪ್ನೆ ದಾಹಿನೆ ಹಾತ್ಕೋ ಬಾಯಿ ಪಂಜಕ್ಕೆ ಪಾಸ್ ರಕ್ಕಿ. ಬಲಗೈಯನ್ನು ಎಡಗಾಲಿನ ಮೊಳಕಾಲಿನ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿಡಿ. ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೇ ಸಿರೋರ್ ಕಮರ್ಕೋ ಬಾಯಿ ತರಪ್ ಮೂಡಿಯೇ. ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ತಲೆ ಮತ್ತು ಶರೀರದ ಭಾಗವನ್ನು ಎಡಭಾಗಕ್ಕೆ ತಿರುಗಿಸಿ. ಪ್ಲೀಸ್ ಟ್ವಿಸ್ಟ್ ಯುವರ್ ಬಾಡಿ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ಸೈಡ್. ಟ್ವಿಸ್ಟ್ ಇಟ್ ಔರ್ ಥೋಡ. ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಬರ್ತೆ ಹುಯೇ ದಂಡಾಸನ ಮೇ ವಾಪಸ್ ಆಯಿ. ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬನ್ನಿ. ವಿಶ್ರಾಂತಿ. ಅಬ್ ಹಮ್ ಪೇಟ್ ಕೆ ಬಲ್ ಲೇಟ್ ಕರ್ ಕಿಯೇ ಜಾನೆ ವಾಲೆ ಆಸನೋ ಕಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಕರೆಂಗೆ. ಸಿರ್ ಕೋ ಮಂಚ್ ಕಿ ಓರ್ ರಕ್ತೆ ಹುಯೇ ಪೇಟ್ ಕೆ ಬಲ್ ಲೇಟ್ ಜಾಯಿ. ತಲೆಯನ್ನು ವೇದಿಕೆ ಕಡೆ ಮಾಡಿ ಉದರದ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿ ತಲೆ ನನ್ನ ಕಡೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಪ್ಲೀಸ್ ಪುಟ್ ಯುವರ್ ಹೆಡ್ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದ ಸ್ಟೇಜ್. ಬಹುತ್ ಬಹುತ್ ಧನ್ಯವಾದ. ಮಕರಾಸನ ಕಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಕರೆಂಗೆ. ಅಪ್ನೆ ದೋನೋ ಪೈರೋ ಕೆ ಬೀಚ್ ಕುಚ್ ಇಂಚ್ ಕಿ ದೂರಿ ಬನಾಯಿ. ಎರಡೂ ಕಾಲುಗಳ ಮಧ್ಯೆ ಅಂತರವಿರಲಿ. ದೋನೋ ಕೋ ಹಿನಿಯೋ ಕೋ ಮೋಡ್ತೆ ಹುಯೇ ದಾಯಿ ಹಥೇಲಿ ಕೋ ಬಾಯಿ ಹಥೇಲಿ ಪರ್ ರಕ್ಷಿಯೇ.
ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ಮಡಚಿ ಎಡಹಸ್ತದ ಮೇಲೆ ಬಲಹಸ್ತವನ್ನು ಇಡಿ ಅಬ್ ಅಪ್ನೆ ಸಿರ್ಕು ಹತಲಿಯು ಪರ್ ರಖಿ ಔರ್ ವಿಶ್ರಾಮ್ ಕಿಜಿ ತಲೆಯನ್ನು ಅಂಗೈಗಳಲ್ಲಿ ಮೆಟ್ಟು ವಿಶ್ರಮಿಸಿ ಮಕರಾಸನ ಮೈ ಮನಗಳಿಗೆ ಶಾಂತಿ ಸಂತೋಷವನ್ನು ತಂದುಕೊಡುವ ಆಸನ ಅಬ್ ಹಮ್ ಭುಜಂಗಾಸನ ಕಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಕರೆಂಗೆ ದೋನೋ ಪರಂಕೋ ಮಿಲಾಯಿ ಎರಡೂ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಜೋಡಿಸಿ ಶ್ವಾಸ ಭರೆ अपने दोनों हाथों को आगे की ओर सीधा कीजिए स्ट्रेच योर आर्म्स श्वास छोड़ते हुए अपने हाथों को मोड़िए हथेलियों को सीने के पास रखिए ಕೈಗಳನ್ನು ಎದೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಇಡಿ ನಿಮ್ಮ ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೆ ಅಪ್ನೆ ಠೋಡಿ ಔರ್ ಛಾತಿ ಕೋ ನಾಭಿ ವಾಲೆ ಭಾಗ ತಕ್ ಉಠಾಯಿ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನಾಭಿವರೆಗೆ ನಿಮ್ಮ ದೇಹವನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಸಾಮಾನ್ಯವಾದ ಉಸಿರಾಟದೊಂದಿಗೆ ಆಸನವನ್ನು ಕಾಯ್ದುಕೊಳ್ಳಿ ಅಬ್ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೆ ಛಾತಿ ಔರ್ ಮಾಥೆ ಕೋ ಜಮೀನ್ ಪರ್ ರಖಿ ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಯಥಾಸ್ಥಿತಿಗೆ ಬನ್ನಿ ಮಕರಾಸನ ಮೇ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ ಅಗಲಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಶಲಭಾಸನ ಮುಂದಿನ ಆಸನ ಶಲಭಾಸನ ಅಪ್ನೆ ಪೈರಂಕು ಮಿಲಾಯಿ ಎರಡು ಕಾಲುಗಳನ್ನು ದಯವಿಟ್ಟು ಜೋಡಿಸಿ ಅಪ್ನೆ ಹಾಥೋಂಕೋ ಜಂಗಾವೊಂಕೆ ಪಾಸ್ ರಖಿ ನಿಮ್ಮ ಕೈಗಳನ್ನು ತೊಡೆ ಪಕ್ಕಕ್ಕೆ ತನ್ನಿ ಠೋಡಿಕೋ ಜಮೀನ್ ಸೆ ಲಗಾಯಿ ಗದ್ದವನ್ನು ಜಮೀನಿಗೆ ತಾಗಿಸಿ ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೆ ದೋನೋ ಪೈರಂಕು ಉಠಾಯಿ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಎರಡೂ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ ಪೈರಂಕೋ ಸೀದಾ ರಖಿ ಪೈರಂಕೋ ಸೀದಾ ರಖಿ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟೆ ಹುಯೆ ಅಪ್ನೆ ಪೈರಂಕು ನೀಚೆ ಲಾಯಿ ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಡುತ್ತಾ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಕೆಳಗೆ ತನ್ನಿ ಹಾಥೋಂಕೋ ಆಗೇ ಲಾಕರ್ ಮಕರಾಸನ ಮೇ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ ಕೈಗಳನ್ನು ಮುಂದಕ್ಕೆ ತಂದು ಮಕರಾಸನದಲ್ಲಿ ವಿಶ್ರಮಿಸಿ ಅಬ್ ಹಮ್ ಪೀಠ ಕೆ ಬಲ್ ಲೇಟ್ಕರ್ ಕಿಯೆ ಜಾನೆ ವಾಲೆ ಆಸನೋ ಕಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಕರೆಂಗೆ ಬೆನ್ನಿನ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿ ಕೆಲವು ಆಸನಗಳನ್ನು ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡೋಣ ಅಬ್ ಬಾಯಿ ಯಾ ದಾಯಿ ತರಫ್ ಕರ್ವಟ್ ಲೇತೆ ಹುಯೆ ಪೀಠ ಕೆ ಬಲ್ ಲೇಟ್ ಜಾಯಿ ಬಲ ಅಥವಾ ಎಡಭಾಗದ ಕೆ ಹೊರಳಿ ಬೆನ್ನಿನ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿಕೊಳ್ಳಿ ಶವಾಸನ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಮಲಗಿಕೊಳ್ಳಿ सेतु बंधासन जिन्हें गर्दन में दर्द हो इस आसन को सावधानी के साथ करें दोनों घुटनों को मोड़ते हुए अपनी एड़ियों को नितंब के नज़दीक लाइए एरडू मोणकालुगळन्नु मडिचुत्ता निम्म हिम्मडियन्नु पृष्ठद समीपक्के इडी अपने ठकणों को पकड़ लीजिए पादद कीलुगळन्नु हिडिदुकोळ्ळि श्वास लेते हुए नितंब वा कमर को ऊपर उठाए और पूलनामा आकृति बनाए उसरन तेगेदुकोळ्ळुत्ता सेतुवे आकारवन्न माडि सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहे श्वास छोटे हुए कमर को नीचे कीजिए उसरन बिडुत्ता बेन्नन्न केळगिरिसि शवासन में विश्राम कीजिए अगला अभ्यास उत्थान पादासन मुंदिन आसन उत्थान पादासन पैरों को मिलाई कालुगळन्नु जोड़िसी हाथों को शरीर के बगल में रखी कैगळन्नु देहद बदिगळल्लि इरिसी श्वास लेते हुए दोनों पैरों को ऊपर उठाई 45 डिग्री का कोण बनाई सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहिए ಸ್ವಲ್ಪ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಬೇಕು ಬಹಳ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಬಾರ್ದು ಸಹಜವಾದ ಉಸಿರಾಸ ಶ್ವಾಸ ಛೋಟಿ ಹುಯೆ ಧೀರೆ ಸೆ ಪೈರಂಕೋ ಜಮೀನ್ ಪರ್ ಲಾಯಿ ಶವಾಸನ್ ಮೇ ವಿಶ್ರಾಮ ಕೀಜಿ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಕೆಳಗಿಳಿಸಿ ವಿಶ್ರಾಂತಿ ಮಾಡಿ ಅಗಲಾ ಅಭ್ಯಾಸ ಅರ್ಧ ಹಲಾಸನ್ ದೋನೋ ಪೈರಂಕೋ ಮಿಲಾಯಿ ಹಾಥೋಂಕೋ ಜಂಗಾವೊಂಕೆ ಪಾಸ್ ರಖಿ ಎರಡೂ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಜೋಡಿಸಿ ಕೈಗಳನ್ನು ತೊಡೆಯ ಹತ್ತಿರ ಇಡಿ ಶ್ವಾಸ ಭರ್ತೆ ಹುಯೆ ಧೀರೆ ಸೆ ಪೈರಂಕೋ ಉಪರ್ ಉಠಾಯಿ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಕಾಲುಗಳನ್ನು ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತಿ 90 ಡಿಗ್ರಿ ಕಾ ಕೋನ್ ಬನಾಯಿ ನಿತಂ ಸೆ ಕಂಧೆ ತಕ್ ಶರೀರ್ ಬಿಲ್ಕುಲ್ ಸೀದಾ ರಹೆ ಪುಷ್ಟದಿಂದ ಕತ್ತಿನವರೆಗೆ ದೇಹವನ್ನು ನೇರವಾಗಿ ಇರಿಸಿ ಈ ಆಸನ್ ಉಚ್ಚ ರಕ್ತಚಾಪ್ ಕೋ ದೂರ್ ಕರ್ನೆ ಮೇ ಲಾಭದಾಯಕ ಹೈ अब श्वास छोटे हुए धीरे से पैरों को वापस लाई उसरन बिड़ता कालगड़न नलद मेलिड़ी थोड़ी देर के लिए विश्राम कीजिए
अगला अभ्यास पवन मुक्तासन। अपने पैरों को मिलाइए, एरडू कालुगळन्नु जोड़िसी श्वास लेते हुए घुटनों को मोड़िए। उसिरन्नु तेगेदुकोळ्ळुत्ता मोळकालुगळन्नु मडिसी अपने जंगाओं को सीने के पास ले आई। तोड़ेगड़ने यदि हत्तिरा तन्नी श्वास छोटे हुए दोनों टांगों को हाथों से पकड़िए। उसिरन्नु बिडुत्ता एरडू कालुगळन्नु कैगळिंद हिडिदुकोळ्ळि। सिर को ऊपर उठाइए, तलेन मेले केत्ती अपनी ठोड़ी को घुटनों के बीच लगाने का प्रयास कीजिए। तम गद्दवन्नु मोळकालिगे स्पर्शिसलु प्रयत्न माडि। सामान्य श्वास प्रश्वास के साथ आसन में बने रहें। अब श्वास छोड़ते हुए सिर और दोनों पैरों को जमीन पर वापस लाइए। उसिरन्नु बिडुत्ता तले मत्तु कालुगळन्नु मोदलिन स्थितिगे तन्नी विश्राम कीजिए। अब हम थोड़ी देर के लिए शवासन का अभ्यास करेंगे। पैरों और हाथों के बीच उचित दूरी बनाएं। कई मत्तु कालुगळ नडुवे स्वल्प अंतरविरली। हथेलियों को आसमान की ओर खुला रखिए। हस्तगळन्नु आकाशदडेगे मुख माडिरली। आंखें बंद कीजिए, कण्णुगळन्नु मुच्चि तीन बार लंबा गहरा श्वास प्रश्वास कीजिए। मूरु सारी दीर्घवाद श्वास मत्तु प्रश्वास। शरीर के प्रत्येक अंग के प्रति सजगता का भाव। संपूर्ण शरीर को शिथिल कीजिए। ಶರೀರದ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಅಂಗವನ್ನು ಗಮನಿಸಿ ಸಡಿಲಗೊಳಿಸಿ. ಶವಾಸನ ಚಿಂತಾ ಔರ್ ತನಾವ್ ಕು ದೂರ್ ಕರಣೆ ಮೇ ಸಹಾಯಕ। धीरे से बाई या दाई ओर करवट लीजिए और उठकर बैठ जाइए। मैं जानता हूं आप चाहते हैं और कुछ देर तक विश्राम करें, आगे बढ़ना है कपालभाति के अभ्यास के लिए। सीधा बैठ जाइए। कोरोना काल में कपालभाति कमाल की सहायता की है हम सबको। अब हम कपालभाति का अभ्यास करेंगे। किसी भी ध्यानात्मक आसन में बैठ जाइए। ध्यानद बंगेले कुर्तकोळ्ळि। आंखों को बंद कीजिए, कण्णुगळन्नु मुच्चि कमर और गर्दन को सीधा करें। हाथों को घुटनों पर रखिए, एरडू कैगळन्नु मोळकालुगळ मेलिडि। गहरा लंबा श्वास लीजिए और श्वास छोड़ते हुए उदर की मांसपेशियों पर दबाव डालते हुए कपालभाति का अभ्यास करेंगे। ये विधि है। ದೀರ್ಘವಾದ ಉಸಿರನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಉಸಿರನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಸ್ನಾಯುಗಳನ್ನು ಬಲವಾಗಿ ಸಂಕುಚಿತ ಮಾಡಬೇಕು। ಕಪಾಲಭಾತಿಕ ಪಹಲ ಚಕ್ರ 30 ಆವೃತ್ತಿಯ ಮೇರೆ ಸಾಥ್ ಕರೆಂಗೆ। ಸಬ್ ಲಂಬಾ ಸಾಸ್ ಲೀಜಿಯೇ। श्वास छोड़िए, उसिरन्नु बिडि, विश्राम। कपालभाति का दूसरा चक्र के लिए तैयार हो जाइए। 30 आवृत्तियां लंबा सांस लीजिए। श्वास छोड़िए, शरीर को ढीला कीजिए, विश्राम कीजिए। कपालभाति का आखिरी चक्र 30 आवृत्तियां लंबा सांस लीजिए।
श्वास छोड़ी, विश्राम कीजिए। शांति का अनुभव कपालभाति के साथ। कपालभाति प्राणायाम को प्राणायाम के अभ्यास के लिए हमें तैयार करते हैं। अब हम अनुलोम विलोम प्राणायाम का अभ्यास करेंगे। कमर एवं गर्दन को सीधा रखिए। कत्तु बिनन नेरवागिरसी, बाई हथेली से ज्ञान मुद्रा बनाई। यड़गई हस्तबन्ना ज्ञान मुद्रा तन्नी, दाई हथेली से नासाग्र या प्राणायाम मुद्रा बनाई। बलगई हस्तबन्नो नासिकाग्र अथवा प्राणायाम मुद्रा तन्नी, बाई नासिका से श्वास लीजिए, दाई नासिका से श्वास छोड़िए। ಎಡ ಹೊರಡೆಯಿಂದ ಶ್ವಾಸ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಿ, ಬಲ ಹೊರಡೆಯಿಂದ ಬಿಡಿ. ಅಬ್ ಬಾಯಿ ನಾಸಿಕಾಸೆ ಶ್ವಾಸ ಲೀಜಿ ಔರ್ ಬಾಯಿ ನಾಸಿಕಾಸೆ ಶ್ವಾಸ ಛೋಡಿ. ಈ ಅನುಲೋಮ ವಿಲೋಮ ಕಾ ಏಕ ಚಕ್ರ ಹೈ, ಇಸೆ ಚಾರ್ ಬಾರ್ ಔರ್ ದೋರಾಯಿ. ಇದು ಅನುಲೋಮ ವಿಲೋಮದ ಒಂದು ವೃತ್ತ. ಇದನ್ನು ನಾಲ್ಕು ಬಾರಿ ಪುನರಾವರ್ತನೆ ಮಾಡೋಣ. ಬಾಯಸೆ ಸಾಸ್ ಲೀನಾ ಹೈ, ದಾಹಿನೆ ಸೆ ಚೋಡನಾ ಹೈ, ದಾಹಿನೆ ಸೆ ಶ್ವಾಸ ಚೋಡನಾ ಲೀನಾ ಹೈ, ಬಾಹೆ ಸೆ ಚೋಡನಾ ಹೈ. ಸ್ಲೋಲಿ ಇನ್ಹೇಲ್ ಥ್ರೂ ದ ಲೆಫ್ಟ್ ನಾಸ್ಟ್ರಿಲ್, ಎಕ್ಸ್ಹೇಲ್ ಥ್ರೂ ದ ರೈಟ್ ನಾಸ್ಟ್ರಿಲ್, ಅಗೇನ್ ಇನ್ಹೇಲ್ ಥ್ರೂ ದ ರೈಟ್ ನಾಸ್ಟ್ರಿಲ್, ಎಕ್ಸ್ಹೇಲ್ ಥ್ರೂ ದ लेफ्ट नोस्ट. गहरा लंबा श्वास प्रश्वास. अल्टरनेटिव नोस्ट्रल ब्रीदिंग. शीतली प्राणायाम का अभ्यास करेंगे. उससे पहले दोनों हाथों को ದಾಯಿ ಘಟನೆ ಪರ ಜ್ಞಾನ ಮುದ್ರಾ ಮೇ ರಖಿ, ವಾಪಸ್ ಆಯಿ. ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ಮೊಳಕಾಲುಗಳ ಮೇಡಿ, ಜೀಭ್ ಕೋ ಬಹಾರ್ ನಿಕಾಲಿಯೆ, ಟ್ಯೂಬ್ ನಾಮ ಆಕರ್ ಬನಾಯಿ. ನಾಲಿಗೆಯನ್ನು ಹೊರಗೆ ತಂದು ನಳಿಕೆ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಾಲಿಗೆಯನ್ನು ಸುತ್ತಿಸಿ. ಜೀಭ್ ಸೆ ಗಹರಾ ಶ್ವಾಸ ಲೀನಾ ಹೈ, ನಾಸಿಕಾ ಸೆ ಧೀರೆ ಸೆ ಛೋಡನಾ ಹೈ. ಪಾಂಚ್ ಬಾರ್ ಕರೆಂಗೆ. ಸಾಸ್ ಲೀಜಿ, सांस छोड़िए, श्वास लीजिए, छोड़िए, आखिरी बार आराम से बैठ जाइए. ब्राह्मरी प्राणायाम का अभ्यास करेंगे. आंखों को बंद रखिए, कन्नुगलन मुच्ची. गहरा लंबा श्वास लेना है. श्वास छोटे हुए भ्रमर के समान मकर ध्वनि का गुंजन करना है. श्वास लीजिए. ಮತ್ತೊಂದು ಸಾರಿ ಅವ್ರ ಏಕ್ ಬಾರ್ ಸಾಸ್ ಲೀಜಿ. ಇಸಿ ಅಭ್ಯಾಸ ಕೋ ಷಣ್ಮುಖಿ ಮುದ್ರಾ ಕೆ ಸಾಥ್ ತೀನ್ ಬಾರ್ ಕರೆಂಗೆ. ಷಣ್ಮುಖಿ ಮುದ್ರಾ ಧಾರಣ ಕೀಜಿಯೆ, ಷಣ್ಮುಖಿ ಮುದ್ರೆ ಧರಿಸಿ, ಸಾಸ್ ಲೀಜಿ.
सांस लीजिए। सांस लीजिए। दोनों हथेलियों को नीचे लाइए, घुटनों पर रखिए, कैगळन्नु केळगिट्टु ज्ञान मुद्रेयल्लिरिसि। अब हम थोड़ी देर के लिए ध्यान का अभ्यास करेंगे। स्वल्प समयदवरेगे ध्यानद अभ्यासवन्नु माडोण। मेरुदंडक्के सीधारक्के बेन्नन्नु नेरवागिरिसि ध्यान मुद्रेयल्लि कुळितुकोळ्ळि। ध्यान मुद्रा को धारण कीजिए। कंधों को, कमर को शिथिल कीजिए। कमर सीधा रखें, शरीर को सीधा कीजिए। अपने श्वास प्रश्वास पर ध्यान कीजिए। तम श्वास प्रश्वास मेले संपूर्ण गमनविरलि। धीमा और गहरा श्वास प्रश्वास। श्वास के साथ साथ विचारों पर अपना लक्ष्य। हर विचार के साथ कुछ भावनाएं। शरीर, श्वास, विचार, भावनाएं जोड़ते जा रहे हैं, एक होते जा रहे हैं, एकाग्र होते जा रहे हैं। जैसे जैसे मिलते जाते हैं, मन शांत निर्मल कोमल, विचार शुद्ध पवित्र, भाव प्रसन्नता दिव्यता। ऐसे स्थिति में हृदय में प्रणव का धारण करें। हृदय कमलदल्लि ईश्वरन स्मृति, परमात्मन स्मृति, माँ चामुंडी देवीय स्मृति, ध्यान। सबसे जरूरी अंग है। असल में ध्यान ही योग है। जब मन शांत हो जाता है, तब संकल्प करते हैं, इस संकल्प से सिद्धि होती है, सिद्धि प्राप्त होती है। संकल्प करेंगे, हमें अपने मन को हमेशा संतुलित रखना है। नम मनसन सदा काला शांतवागिट्कोळ्ळ। इसी में हमारा आत्मविकास समाया है। इदरल्ले आत्मविकास अडगिदे। मैं स्वयं के प्रति, कुटुंब के प्रति, कार्य समाज और विश्व के प्रति, स्वास्थ्य और शांति के प्रचार के लिए संकल्पबद्ध हूं। संकल्पबद्ध मैं मानव मूल्यों का पालन करने के लिए प्रतिबद्ध हूं।
और देश के विकास के लिए समर्पित हूँ, समर्पित हूँ, समर्पित हूँ। ದೇಶದ ವಿಕಾಸಕ್ಕಾಗಿ ತನುಮಣುಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುವ ಸಂಕಲ್ಪದೊಂದಿಗೆ ಶಾಂತಿ ಪಾಠವನ್ನು ಮಾಡೋಣ. ಶಾಂತಿ ಪಾಠಕ್ಕೆ ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರಾ ಧಾರಣ ಕೀಜಿ. ಶಾಂತಿ ಮಂತ್ರಕ್ಕಾಗಿ ಎರಡು ಕೈಗಳನ್ನು ನಮಸ್ಕಾರ ಮುದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಬನ್ನಿ. ಒಂದು ಸಾರಿ ಓಂಕಾರ, ನಂತರ ಶಾಂತಿ ಪಾಠ. भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत् कश्चित् दुःखभाग् भवेत् मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्. ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः. अब हथेलियों को कुछ समय तक आंखों पर रखिए, हाथों को अब वापस ले आइए, आंखें खोले, एरडु कैगळन्ना कैगळिसि कैगळन्ना कण्णुगळन्ना तेरेयिरि. तम्मेल्लरिगू तुंबु हृदयद धन्यवादगळु. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद. आपका दिन मंगलमय हो. बोलो भारत माता की. बहुत बहुत धन्यवाद. बहुत ही मनोरम दृश्य. इट वॉज लेडीज एंड जेंटलमैन सच एन एन्चांटिंग मेस्मराइजिंग एंड अ वेरी कामिंग एट ईज एट पीस सीन. सभी को प्यार से मिलना, गर्मजोशी से मिलना. माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमेशा सबकी भावनाओं को, उनके प्यार को सम्मान दिया है और यही तो योग है. जैसा कि आप देख सकते हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी सभी से मिलते हुए. आस्क समवन लेडीज एंड जेंटलमैन हु हैज सीन अ ग्लिम्स ऑफ प्राइम मिनिस्टर और हु हैज शुक हैंड्स विद द प्राइम मिनिस्टर, टेकिंग अ सेल्फी विद द प्राइम मिनिस्टर, फीलिंग ऑलमोस्ट ऑन द टॉप ऑफ द वर्ल्ड. एंड इट इज दिस फीलिंग लेडीज एंड जेंटलमैन विच प्राइम मिनिस्टर अंडरस्टैंड्स एंड ही मेक्स इवन द कॉमन मैन फील सो सो वेरी इंपॉर्टेंट. प्रधानमंत्री जी हमेशा लोगों के साथ जुड़े हैं. योग का मतलब ही है जुड़ना, एक आम नागरिक की भावनाओं से जुड़ना, प्रेम से जुड़ना, यही तो योग है. माननीय प्रधानमंत्री जी सभी. मैसूर के विश्व प्रसिद्ध मैसूर पैलेस परिसर पर आयोजित अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में हजारों योग साधकों का नेतृत्व किया माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने. आठवां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस समारोह न केवल मैसूर शहर, न केवल सारा देश, बल्कि सारा विश्व आज योगमय हो रहा है और भारत उसका नेतृत्व करता हुआ संपूर्ण विश्व के लिए. ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी पार्टिसिपेटेड इन द योगा प्रैक्टिस इन फ्रंट ऑफ द मैजेस्टिक मैसूर पैलेस अलोंग विद 15,000 योगा प्रैक्टिशनर्स. And as is his practice, he is already readily available to freely mix and greet the people who have assembled for the yoga. Yoga is a way to freedom.